अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? उम्मीद करें ना सारे ठीक हो। मैं तारिक अब्बास, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अब्बास। तो जनाब अली, वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। सुबह सुबह उठी थे काम कार ढोर शोर ने बैर काट के ते अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह दे शुक्र नाल राती बारिश लगी रही है। हुण भी मौसम काफ़ी ख़राब है पिया। मेरी बैक साइड ते दे सारा अब्बर आलूद है पिया, बदल शदल आए हुए ते बड़ा VIP मौसम बड़ा होता है। ठाड़ तो इतनी काज नहीं महसूस तो नहीं होती पई, पर मैं उन्हें कपड़े शपड़े उत्ते की खलोता। ते वीडियो चंगी लगे लाइक करना, शेयर करना, चैनल सब्सक्राइब मारो। ते आज दी बड़ी मजेदार ते बड़ी VIP वीडियो बनने वाली है। ते इंशाअल्लाह हुण वीडियो करेने शुरू। तल्ले कलीना पाइने तो उत्ते कपड़े सेट करे ने नहीं हां तो वो लक्ष्य थे थोड़ा बात लगे तो लगे। सही सही है। फुल्लू भी राख लोते ना ए वैद्या उठे कोई अपनी दूरी करना थे ते आज मौसम खराब होने की वजह तो वो आज नहीं वाई सकते थे, क्योंकि आज मौसम भी खराब है, बारिश ही राती लगी रही है ते हाल ही ताई एक कोई नहीं गया। ते मैं इत्थे बैठा हाँ माम ते कोई खत कराने खत कराई ना उस्ताद ने पढ़ा। मैं को तक ऐसा वीडियो शुरू कर लूँ। वो सही क्या हाल है? ठीक हो? बस शुक्र है भाई, तुम सुनाओ? तबीयत सी ठीक है? बस अल्लाह किदे मसरूफ आउं दिया? बस ले गया से मकान शान पाए होते हैं। अच्छा माशाल्लाह, यानी कि मकान हाथ ला के क्लियर होए ना ते कोई नहीं होए, मुकम्मल हो गया, बस 76 रहेंगे। चल खैर करे सी होगी तो वैसे माशाल्लाह। कुत्ती दे बच्चिया ना ए नियत चक ओए, कई बिगड़े सीधे हो जांदे तेरे जे भैन यक ओए ओए। कुत्ती दे बच्चिया ना ए नियत चक ओए, कई बिगड़े सीधे हो जांदे। मेरे इलाके दे विच कोई इस तरह का मौसम है, चेक करो माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त। राती बारिश हुई है ते बड़ा अच्छा चंगी तरह हो गई। अगे तो होंदी है थोड़ी घनी, राती सारी रात लगी तो रही है थोड़ी थोड़ी, पर ज़्यादा काज नहीं। बदल शदल आए हुए दे आख मचोली खेड़दा खलोता है, कदे निकल आंदा है, कदे छुप हो जांदा बदलों च। ते हाली ताईं दी दिहाड़ी बारिश दस्सी तुहाडे इलाके बारिश हुई है या कोई नहीं हुई, ये तुसां प्यार जे कमेंट करके ते दसणो सी। ते माशाअल्लाह कणक सारी निसर गई है, बिच कोई बूटे हिंड पै जौआं दे या जौदर दे ए बाद दी विकसां कपड़े पै ते कप लिसां, नहीं तो वरना बिच खलोते रसन। बाकी आज बड़ा ज़बरदस्त बेहतरीन मौसम है पे, जै कणकां भरा लियां उन्होंने चंगा कर लिए, जे साढ़े कच्चे क्यारे ना गसर वाले ऐसा वाले ते असां उन्होंने पानी ला छोड़िया। ते एक पानी सानू होर इंशाल्लाह एक या दो पानी लाने पौंदे इस कणक नूं, ये तां जाके पकदी, वरना हाल ताईं नहीं पकदी। ये लकड़ी पईयां ये भी चाह के एक तो आरी ते सटनियां ये अज सटा कल सटा हफ्ते सटा ये चाह के सटनी, क्योंकि हुण पईयां बहुत मोटियां ये टुकी दी ने कुहाड़े नाल। अगे गली छली होई हन पई ओ बस एक अद कुहाड़ा मरींदा ही चिरी वई ये हन प्योर, यानी कि ठोस पई है, पक्की लकड़ पई है, ये सौखी कुहाड़े नाल नहीं चिरींदी। अगली जी होंदी ना बस एक डक्का मार वो गलियां पई होंदियां घोड़ छोड़ लाग के दो, यानी कि बिल्कुल बेकार हुई पई होंदी तो चिरी वजन। त्रै चार मुड्डियां पईयां, दो ये पई चाह के सड़नियां उदे वो सटने इन्हां दे तले पानी शानी खलोता ये सुकाईने ते नाले पट्ठे वाड़ के ढोरां देर ला पावने नूं ढोरां पट्ठे वड्डे ने पट्ठे वाड़ के लाया हमने ते ओ सटे ते ढोरां दे तले मिट्टी पाई, मिट्टी पा के इन्हां दी था शात सुकाईए। हुण टोका टुके ने टोका टोक के इन्हां सटेने सट के तो वत अगला काम बाद ए नांदे कोल पुछने किदे गए त्रै चार कट्ठे टुरे ओदन। हां सुना किदे गया वे? अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब, क्या हाल है? क्या हाल है? ठीक हो? जालेवा हां किदे जाऊं तू? भाई जुम्मे ते गए आसे जुम्मे ते हुण त्रै दा टाइम हो गई तू हुण दे पाए यार पैदल अविंदा पैदल गया वे। मैं पहाड़ के टाइम लगा के 1:30 बजे मैं पहाड़ के आ गया। तू कदन आया? तू 1:30 बजे वाला टाइम है, परसों राती आया। हाँ। ये किसे चले वाला? ये मोबाइल है। अच्छा ये आईफोन। हां तो सुना मैं किया सुनावना मैं जुम्मे बाड़ दे टया हुंदा स्कूल कोई नहीं होगा स्कूल आके ते दा जुम्मे ते गाना। अच्छा ए हुन मल्ले वंदे पहाड़ां गए जुम्मे ते हट्टे वंदे घर ते मैं कि कोई पूछे आ जाए टोला बड़ाया जाए खैर इतनी ठाडे च
क्योंकि हट्टे में जाने जुम्मे तो मैं आके पता नहीं आज ये इतनी देर क्यों हो गई जुम्मा तो 1-1:30-2 बजे पढ़ी वही तो ये हूँ वही पे इन्होंने मैं खैर उन्होंने को पूछा सही की रोला तो वो वधे रहन उठे रिश्तेदारों घर बैठे रहन तो उरा पर आए तो तां पर हूँ घर वहीं पे एक तो ये हौल पिया हौल चा के पे क्यारे सटना हो एक क्या थार सटन एक तो दिल करेंदा ये सल कणक वड्डी वैसे कणक वड्डी तो बाद उस चा के सटसा तो ये जो पालक खलोती ये सारी बाल ली क्योंकि नहीं सर्दी पई है ये हूँ बाद फफड़ सी वो नहीं सरसी वो पक के वैसी तो वो खासी भी ना उसी ये मेथरे शेथरे पे सारा कप के ढोना चा के लै गए क्योंकि मेरे को भी जो कैमरामैन तो होंगे कोई तो आपने पता तो है जे मेरे मुस्तकिल व्यूवर वेखने वाले तो इस बार मैं जो काम करना कर एक तो इतने खलोता है बाथू सारा भी ये वाला ये बरसा है जेड़े पट्ठे खलोते हैं रेंज का ये बाद जो भी तैयार अगे पर व्डे से सारे एक जाए हो के बेहतरीन बड़े सोहने हो के फफड़े नहीं ये बातू चाड़ो इन्हें मुड्ढे ये बस फफड़ा नहीं जाता तो हूँ ये यहाँ बड़े वाड़ के ढोरन पैना ये हूँ बगला ते कुकड़ इतने बर्तन शर्तन धोंदे ना इस तो मुड़ कोई शह चावल हो गए या काशा हो गए टुकड़े शुकड़े या उत्थे वहीं के एक हम देख लो तू क्या करें दी थे मैं के अंतर मैं के बहरा हैं बालों का काम वेखो इधर वेखो उत्ते छापर च बदे ने छापर बन के बेर खलोती कच्ची ते ओदे उत्ते मरे तो फतन सोटियां तो कच्चे बैठ डांदे तवा खमदे तवा इन्हां खा गुठी होंदी है ते तू के जगती रथे एक दू लेई नहीं बारह एक ही त्रोड़े नहीं क्योंकि जो कैमरामैन होंदा ना कैमरामैन नहीं वो सारा काम विखा सकदा ते जेड़े कल्ला बंदा होवे ना वो मोड़ो या तो पहले दसें दी बाकी हुन पता लगदा या जिसले रख के आवे तो उसले पता लगदा ते वरना तां पर यानी कि कोई शय होवे ना बंदा नाल विखावे वो चस ज्यादा आमदी है चस आमदी है तो मुड़ो दा स्वाद ही आंदा है हुन मेरा मोटरसाइकिल बाहर खोता है मोटरसाइकिल चेक के मैं हुन करने पिया अंदर क्योंकि हुन बारिश मौसम सारा खराब होया होता नहीं वेखनो बद्दा शद लगे आगे लगे निकला दे निकले होया हुन ते कोई नहीं ते हुन तकरीबन टाइम ही होंदा पिया 3-3:30 दा ते हुन बदल बिल्कुल जोड़ गया ठंड वध गई है डोरन भोंशों अगे थोड़ा मैं बात होर चा लिया चा के वे रला गाई ये वैड़ खलोती 2 बजे गाय खलोती दो शो दिन दुद्ध देंदियां पईयां तकरीबन साढ़ा सुबह ते शाम का 4-5 किलो हो अगला टोका शोका इन्हों पा छोड़िया तो एक पालक खलोती ये सारी मुड्डू वड्डे ना मुड्डू वड्ड के तो दोबारा से इन्होंने ये दोबारा फफड़न से जी पालक खलोती इन्हें सारी वड्डे ना वड्ड के ढोरन पैना पा के तो ये हूँ टोका शोका सारे पा छोड़िया ये हूँ खाते खलोते ये हूँ शाम का ये खमदे पे सन बदन छोड़ के असा अंदर बद्दी भी साए आज मेरा थोड़ी गला भी खराब भी तो आज गुजारा कर आप साफ करके मैं छत चढ़िया छत वेखना जो कोई कचरा मचरा तो कोई नहीं आया पिया तो अस आज छत लिंबी साढ़ा गया 11 फुट है वेखो तो बाकी तो बेहतरीन लिंबी गई जहाज अपने अंदर बढ़िया पैदा तो उत्ते छत ते चढ़िया तो छत का उत्ते कोई हुण वेखो सीन केड़ा जबरदस्त ते केड़ा VIP लगता पिया मैं कि तुहानू तो इधर कोई नज़ारे भी खा छोड़ो इतने हूँ तुहानू हर शय निगे हमसे ये मेरे पास सीधा घर पे पिछू जहाज अंदर चार्जिंग लेंदा खोता है ये हूँ तुहानू दूर दूर तक निगे हमसे हर शय माशाल्लाह माशाल्लाह ये पईन दलवाड़ा झरियां में दलवाड़ा पईन क्योंकि ये दूजे पानी लाना ना तो इतों अगे हिच होंदा ये मो पानी ठलासी तो जेड़े ठलासी वो मुड़े जेड़ा समान शमान पिया वो इसी खराब इत्थे में सटेंदा पिया हुण सुहा सट के इद नाल इसी बंद हो हुण दमी बनावना गारा बड़ा के ये जेड़ी चोट पई ये सारी लिबड़ी है ये टोटल जेड़ी थारत पई ये सारी लिब देनी है ते उत्थे पटिया पिया वो भी लिंब छोड़ना है बाकी हुण छोड़ लई आंदा सुहा तो मैं वो भी खाईना पर घत्त चढ़ घत्त ये हूँ घत्त चढ़ उस घत्त चढ़सी उतों करके ये मैंने फलाई इस घत्त तो उतों मैं फस लाई ये जी थार तो भी खाइए ना इतने अस पा दी साइड ता बड़ी हो खलो पे पालो हाथ हटा कैमरे तू मोड़ा कैमरा इतने ई फद को इतने ई करके हाथ रखी इतने जिदे मैं पैसे उतना उदू पिछू रखनी उसी इतने
मैं भी खाना है मेरे को तो हाथ अंदर में हां ये भी खाओ ये तो पहले पाए तो सुआ अदना डेल लंगी ने कई जिदे मेरे हाथ होवे जिदे मैं वो थार दिखाऊंगा बहु में अबू हां बहु में बड़ी अपना काम हो वैसे अबू आगे हूं मले दी पई आ देखो बदल बहुत ज्यादा आ गए हुन कल धू बदल इन पे ए आज राती वसने नहीं खलोंदे ए राती वसन जरूर इंशाअल्लाह अल्लाह दी खैर है ते आज तो दियां तो बारिश कोई नहीं आई ए राती लाजमी वस दोनों एक और शाय भी काए वने ए हूं काट लालियां ए खंबे दी तार ते आगे बैठ गए ए हुन जे सुआ पाई ना पहले तो जरी नहीं गमदी पईयां हुन तो ने जरी शरी नहीं गनम से सारी जित मोटी मोटी जरी पईयां तो पा दिते सुआ वाला काम करो ए ओला फीडर लेगो तो पहली बेटी चूहे खलोती को लाके बार ए भाई के बाहर हाल गति बैठी आदमी मेरी फीडर दी तो मैं ता चुप कर दे वरना मैं चुप नहीं कर दे ला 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 को फीडर ला दे च फीडर ए हुन भाई दी हुन ए गल पोसे ए लाइन दी देंदा नहीं ए